आज हमारे शॉप पे आई थी आहूजा की एक ट्रॉली स्पीकर, जिसमें कस्टमर का कहना था कि साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसका प्रॉब्लम चेक करते हैं। ये प्रॉब्लम स्पीकर के मेन वायर से आ रही है, तो चलिए ये वायर को चेंज करके मिलते हैं वीडियो पे दोबारा। फाइनली गाइस हमारा स्पीकर बन के रेडी है। एक बार इसका साउंड चेक कर लेते हैं।